हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल नेम्ड रितिका अग्रवाल। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे हर्बल टी कैसे बनता है। हर्बल टी हमें बनाने के लिए चाहिए चाय पत्ती, चॉप्ड अदरक, काली मिर्च पाउडर और नींबू। सबसे पहले सॉसपैन में हम 2 ग्लास ऑफ वाटर को बॉईल करेंगे। उसके बाद हम उसमें हाफ टी स्पून चाय पत्ती ऐड करेंगे, थोड़े से चॉप्ड जिंजर ऐड करेंगे। उसके बाद हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्च ऐड करेंगे। उसके बाद ये सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। पाँच मिनट तक हम सारी चीज़ों को बॉईल करेंगे। फ्रेंड्स, इसके पहले मैंने 2 वीडियो और बनाया है इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक्स के ऊपर। अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। हमारा चाय पत्ती का फ्लेवर अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुका है। अब इसे हम छान लेंगे। छानने के बाद हम इसमें थोड़े से लेमन जूस ऐड कर देंगे। फिर इसे हम मिला लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मीठा पसंद है तो आप थोड़े से जैगरी ऐड कर सकते हैं लेमन जूस ऐड करने के पहले। तो आप देख सकते हो मेरा हर्बल टी बनकर तैयार है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें, और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।